Dimensional analysis part 1. This is dimensional analysis part 1. What are dimensions? Dimensions are the powers of fundamental units mass, length and time. For example, any physical quantity can be written as m raised to the power a, l raised to the power b, t raised to the power c. तो ये जो ए बी और सी हैं, ये जो पावर्स हैं, इनको बोलते हैं डायमेंशंस। जल्दबाजी नहीं, वी स्टार्ट फ्रॉम पॉइंट वन। यू विल कम टू नो दिस, देर आर सो मेनी फिजिकल क्वांटिटीज लाइक मास, लेंथ, टाइम, वेलोसिटी, acceleration, force. Each and every physical quantity has some units. Units of mass, kilogram, gram. Units of length, meter, centimeter, etc. Similarly, it is a new technique called dimensional analysis. Like each and every physical quantity has some units. So now onwards we will learn every physical quantity has some dimensions or some dimensional formula. This is code word. Like code of units of mass, kilogram, gram, SI unit kilogram. सिमिलरली मास की डायमेंशन का कोड बनाया m विद स्क्वेयर ब्रैकेट, माने डायमेंशंस ऑफ मास m और लगा दो स्क्वेयर ब्रैकेट, तो दिस कैन बी रिटन एज m रेज टू द पावर 1, यानी कि ओनली m, यहां लेंथ नहीं है, टाइम नहीं है, एनीथिंग रेज पावर 0 इज 1. स्टैंडर्ड वे ऑफ राइटिंग डायमेंशंस इज m रेज टू द पावर a, L raised to the power B, T raised to the power C. A, B, C are the powers. Powers of mass, length and time. Mass ki power 1, A is 1. L ki power 0, B is 0, C is 0. So A, B, C, this A, B, C, these called dimensions. So what are dimensions? Dimensions are the powers of mass, length and time. For example, physical quantities M raised power A, L raised power B, T raised power C. तो ये जो पावर्स हैं एबीसी, इनको डायमेंशंस कहते हैं. लिखते हैं ऐसे विद स्क्वेयर ब्रैकेट. फिर से फिजिकल क्वांटिटी मास, मास की डायमेंशन एम, इसको आप ऐसे लिखें या ऐसे लिखें, एल रेस टू द पावर 0 इज 1, टी रेस पावर 0 इज 1, तो खाली एम बचेगा. आप ऐसे भी लिख सकते हैं. लेंथ, लेंथ का डायमेंशनल कोड रखा, डायमेंशन रखा, या डायमेंशनल फॉर्मूले का नाम रखा एल, एल फॉर लेंथ, जिसे आप ऐसे लिख सकते हैं m की पावर 0 इज 1, t की पावर 0 इज 1, तो l. टाइम हैज डायमेंशंस t. ये तीन फंडामेंटल यूनिट्स हैं, मास, लेंथ, टाइम. मास की डायमेंशन m, लेंथ की l, टाइम की t. नाउ द पॉइंट इज एनी टाइप ऑफ लेंथ, किसी भी तरह का लेंथ हो उसकी डायमेंशन l होगी. लेंथ कौन कौन हो सकता है? हाइट, हाइट ऑफ अ वॉल, हाइट ऑफ अ बिल्डिंग, इसका यूनिट क्या होता है? हाइट इज 10 मीटर. तो मीटर माने कौन? लेंथ. तो हाइट की यूनिट्स मीटर, सेंटीमीटर, किलोमीटर है, तो उसकी डायमेंशन भी एल. लाइक रेडियस ऑफ सर्कल, सर्कल का रेडियस होता 10 सेंटीमीटर या 10 मीटर, तो रेडियस भी लेंथ, तो डायमेंशंस ऑफ रेडियस भी एल. लाइक डिस्टेंस कवर्ड बाय द बॉडी, एल लेंथ. डिस्प्लेसमेंट, displacement is the shortest distance between initial and final point. Shortest distance, displacement होता है. तो यानी कि displacement भी one type of length है. So displacement की dimensions भी L. Like wavelength. Wavelength means distance covered by some wave, sound wave, light wave. So it is again length. तो वेवलेंथ की डायमेंशंस भी एल. एनी टाइप ऑफ लेंथ, विड्थ, डेप्थ,
height, radius, distance, displacement, wavelength. Having dimensions L. Similarly, time is T. Now velocity. Velocity has physical formula, basic physical formula, displacement upon time. Now apply your mind. Displacement is one type of length. So displacement having dimensions L. Time having dimensions T. So L upon T is the dimension of velocity. Write it in a better way. L, इसको न्यूमरेटर में लेके जाएं, पावर टी रेस पावर माइनस वन. सो एल टी माइनस वन डायमेंशन ऑफ वेलोसिटी. नाउ दिस इज फिजिकल फॉर्मूला ऑफ वेलोसिटी. डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम इज वेलोसिटी. दिस इज डायमेंशनल फॉर्मूला ऑफ वेलोसिटी. एल टी माइनस वन डायमेंशनल फॉर्मूला ऑफ वेलोसिटी. तो अभी आपसे पूछे वेलोसिटी का फिजिकल फॉर्मूला डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, वेलोसिटी का डायमेंशन या डायमेंशनल फॉर्मूला एल टी माइनस वन, ये आपको याद करना है. Acceleration. Acceleration is velocity upon time. Velocity की dimensions LT minus 1. Time की T, इसको ऊपर ले जाएं. LT minus 2. LT minus 2 are the dimensions of acceleration. Now this is the acceleration of any body. Acceleration of car, acceleration of your bicycle or bike. Or this is acceleration due to gravity, which is written with small g, 9.8 meter per second square. So acceleration due to gravity is again acceleration. So must be having same dimensions, LT minus 2. Now the next is force. You know Newton's second law. Force is mass into acceleration. Mass having dimensions m, acceleration having dimensions lt minus 2. So mlt minus 2, dimensional formula or dimensions of force. Now force has so many names. See this, force can be called weight. Weight of the body is mg. Mass into g. M is mass. जब आपसे पूछा जाए व्हाट इज योर वेट, यू जनरली गिव द आंसर ऑफ 50 किलोग्राम 40 किलोग्राम. किलोग्राम इज द यूनिट ऑफ मास, दिस इज द मास. बट वेट इज एम इंटू जी. वेट इज वन टाइप ऑफ फोर्स. लाइक 50 इंटू जी 500 न्यूटन फोर्स हो गया. आर यू गेटिंग इट? सी मास इज 50 किलोग्राम, दिस इज मास. एंड वेट इज वन टाइप ऑफ फोर्स एम जी. 50 into 10 meter per second square. Solve it. That is 500 newton. If you take G as 10 meter per second square. So weight is written in newtons. It is force. So weight is one type of force. Given dimensions, MLT minus 2. Similarly, you may write every action, there is equal and opposite reaction. Action force. Action is force. Reaction is force. Like tension in the wire. In the 7th point, tension in the wire. This is written with T as a symbol. This tension in the wire called force applied on the wire. When you apply some force on a wire, that force appears as tension in the wire. When force applied on the wire, we don't say force, we name it tension in the wire. So tension in the wire is nothing but force. Now this is called part one. In this part one, you will have to learn physical formulae as well as dimensional formulae of each physical quantity. But in the part two, step two, only formulae need to be remembered. See part 2. Only formulae must be learned. Learn only formulae.
सिर्फ फॉर्मूले रटना, फिजिकल फॉर्मूले, डायमेंशंस विल कम ऑटोमेटिकली. फॉर एग्जांपल, यू नो वर्क डन, वर्क डन इज फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस. यू नो प्रेशर, प्रेशर इज फोर्स अपॉन एरिया. यू नो मोमेंटम, मास इनटू वेलोसिटी. जस्ट रिमेंबर दीज फॉर्मूले, डायमेंशंस विल कम ऑटोमेटिकली. बट आपको जो फर्स्ट पेज है, प्रीवियस पार्ट वन, स्टेप वन था, वो आपको रट्टा होना चाहिए. मास की डायमेंशन m, लेंथ का l, वेलोसिटी का lt माइनस वन, एक्सेलरेशन का lt माइनस टू, फोर्स का mlt माइनस टू, वो आपको डायमेंशंस याद करना है. नाउ यू आर एबल टू अप्लाई, आप उसे याद कर ले, फिर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं. अभी मान लीजिए आपको फोर्स का डायमेंशन याद है, तो यू मे राइट डायरेक्टली mlt माइनस टू. पहला पेज जब तक आप याद नहीं करेंगे, ये सेकंड पॉइंट पर नहीं आना है. तो फोर्स की डायमेंशन एमएलटी माइनस टू, डिस्प्लेसमेंट की एल. यू नो हाउ टू सॉल्व दिस, व्हेन बेसिस आर सेम, पावर्स आर एडिड अप, एल की पावर वन, एल की पावर वन, दिस इज एल स्क्वायर या एल रेस पावर टू, इट इज एम, इट इज टी माइनस टू. यू नो वर्क एनर्जी थियोरम, वर्क डन कन्वर्ट्स इनटू एनर्जी, वर्क डन कन्वर्ट्स इनटू एनर्जी. सो हियर इज अ ट्रिक, एनी टाइप ऑफ एनर्जी, या यू मे से वर्क एंड एनर्जी आर इक्विवेलेंट. वर्क डन कन्वर्ट्स इनटू एनर्जी एंड फ्रॉम एनर्जी यू मे डू वर्क. सो जो भी डायमेंशन वर्क डन की होगी, सेम डायमेंशन एनर्जी की होगी. इट मे बी एनी एनर्जी, एनी एनर्जी मीन्स साउंड एनर्जी, लाइट एनर्जी, हीट एनर्जी, इवन पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी. यू मे चेक दिस, सी व्हाट इज पोटेंशियल एनर्जी, mgh, फ्रॉम प्रीवियस पेज, डायमेंशन ऑफ मास m. व्हाट इज g? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी. एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी हैज डायमेंशन ऑफ एक्सेलरेशंस, lt माइनस टू. एंड व्हाट अबाउट हाइट? हाइट इज वन टाइप ऑफ लेंथ, तो हाइट की डायमेंशन l. सॉल्व करने पर ml स्क्वायर t माइनस टू, यू सी इट इज मैचिंग, ml स्क्वायर t माइनस टू. सिमिलरली काइनेटिक एनर्जी यू मे चेक, हाफ mv स्क्वायर. कोई भी एनर्जी हो, साउंड एनर्जी, केमिकल एनर्जी, हीट एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी, उन सबका डायमेंशन वर्क डन से मैच करता है. आप ये सुन रहे हैं, लाइक दिस काइनेटिक एनर्जी, हाफ इज अ नंबर, नंबर हैज नो यूनिट्स, सो नो डायमेंशन. रिमेंबर दिस, नंबर हैज नो यूनिट्स, नो डायमेंशन. मास की डायमेंशन m, वेलोसिटी की डायमेंशन lt माइनस वन. जैसे यूनिट्स में पावर कैरी होती है, सिमिलरली डायमेंशन में भी पावर कैरी होंगी. यहां लिखा है वेलोसिटी स्क्वायर, तो पहले आपने लिखा वेलोसिटी का डायमेंशन, अब इसकी पावर्स कैरी होंगी. हाफ हैज नो डायमेंशन, m का m, आप इसे चाहें तो विद स्क्वायर ब्रैकेट लिखें, मास का डायमेंशन m, वेलोसिटी का lt माइनस 1, वेलोसिटी स्क्वायर, तो डायमेंशन होल पावर 2. नाउ ओपन इट, सॉल्व इट, अगेन द सेम आंसर एज दैट ऑफ वर्क डन. दिस इज कॉल्ड वर्क डन. नेक्स्ट इज प्रेशर. प्रेशर में आप लिखेंगे फोर्स की डायमेंशन. क्या है फोर्स की डायमेंशन? mlt माइनस टू. व्हाट अबाउट एरिया? यू नो एरिया होता है लेंथ इनटू ब्रेड्थ. लेंथ का डायमेंशन l, ब्रेड्थ का भी l, क्योंकि दोनों लेंथ है, तो ll, l स्क्वायर. ये आसान सा है, आप इसे डायरेक्ट लिखें l स्क्वायर. नाउ ऑन सॉल्विंग, प्रेशर की डायमेंशन आपके सामने आएगी. हाउ विल यू सॉल्व? m, l की पावर 2 ऊपर लेके जाएंगे तो माइनस टू, प्लस वन माइनस टू, एल की पावर माइनस वन, टी की पावर माइनस टू. मोमेंटम, मास इनटू वेलोसिटी, मास की डायमेंशन है, और लिखो वेलोसिटी की डायरेक्ट, एलटी माइनस वन. ब्रीथ इन स्लोली एंड ग्रेजुअली, फोकस ऑन मेन पॉइंट. नाउ ऑनवर्ड्स इन द सेकंड स्टेप आप सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूले याद कर रहे हैं. वर्क डन फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, प्रेशर फोर्स अपॉन एरिया, momentum, mass into velocity. It is useful in physics as well as dimensions are coming automatically.
आप ऐसा ना करें ये डायमेंशंस याद करने लग जाए फिर आप थक जाओगे। और डायमेंशंस कभी भी फिजिक्स में काम नहीं आती। यू रिमेंबर ऑल द फॉर्मूले, लर्न ओनली फॉर्मूले, ओनली सिर्फ फॉर्मूले याद करें, डायमेंशंस भी आएंगी एंड दिस फॉर्मूले आर यूजफुल इन फिजिक्स ऑल्सो। फॉर एग्जाम्पल सम मोर फॉर्मूले विच यू डोंट नो, सी सरफेस टेंशन, दिस इज द न्यू वन फॉर यू। सरफेस टेंशन इज फोर्स अपॉन लेंथ। आपको याद करने हैं ऐसे कुछ नए फॉर्मूले। सरफेस टेंशन इज फोर्स अपॉन लेंथ, सरफेस टेंशन इज फोर्स अपॉन लेंथ। नाउ डायमेंशंस ऑफ सरफेस टेंशन, फोर्स का डायमेंशन MLT माइनस टू, लेंथ का डायमेंशन L। याद करने में परेशानी आए क्यों याद करें? तो दीज आर द लेक्चर्स ऑफ नेक्स्ट चैप्टर्स ऑफ फिजिक्स। लेटर ऑन दिस इज योर सिलेबस। सरफेस टेंशन इज द प्रॉपर्टी बाय वर्च्यू ऑफ विच फ्री सरफेस ऑफ लिक्विड बिहेव्स एज स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन, बट यू डोंट रिमेंबर दैट। नाउ फॉर डायमेंशंस ओनली दिस फॉर्मूला इज सफिशियंट। व्हाट इज सरफेस टेंशन? फोर्स अपॉन लेंथ। इसको याद करने से डायमेंशन होगा एज वेल एज इट विल बी यूजफुल इन द लेटर पार्ट ऑफ फिजिक्स। नाउ सॉल्व इट, MT माइनस टू। सिमिलरली आप कितने मर्जी याद कर सकते हैं।